ठीक हो? हाँ। रिलैक्स हो जाए, बस रिलैक्स। बस क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है? नेक्स्ट में नेक पीछे करते हूँ, यहाँ खिंचा आता है, यहाँ पे इतनी दूर, यहाँ पे इस जगह खिंचाव आता है, ठीक है। एक मेरी ये दुखती है, जब मेरे पेन स्टार्टिंग में आता है ना, तब से मेरी यहाँ ये पसलियाँ हैं ना, हाँ। यहाँ दर्द होता है। पसलियों में दर्द होता है, हाँ। ठीक है। और ये यहाँ पे नीचे पहले नहीं था, ये अब हो गया मेरे यहाँ नीचे। कमर में दर्द जा रहा है? कमर से पैर में दर्द जा रहा है? नहीं, पैर में नहीं जा रहा है। प्लस यहाँ पे अगर आपके वर्टिब्रा देखें तो ये दब रहे हैं, यहाँ से देखिए, ये यहाँ देखिए पिंच हो रहा है। ये जो आप थोरेकिक रीजन पे पेन बता रहे हैं ऊपर, ये इस जगह से मणके आपके दब रहे हैं। हाँ। देखो पिंच हो रहा है यहाँ पे कैनाल, और यहाँ कैनाल L4 L5 भी आपका कैनाल नहरा हुआ है। प्लस टेलबोन आपका यहाँ से कर्व ले लिया। ये लेने की वजह से जैसे पूरी स्पाइन स्प्रिंग की तरह होती है, और वो दबी है। दबने की वजह से आपको एक कंप्रेशन आता है। तो सबसे पहले आपको एक असेसमेंट करते हैं और फिर आपको अलाइनमेंट करते हैं। सांस लीजिए, छोड़िए, धीरे धीरे सीधा लेट जाइए आप। गर्दन में जो दर्द है, देखिए दोनों तरफ देख रहा हूं मैं, ठीक है। इधर देख रहा हूं और इधर, ये वाला और ये वाला। इधर दर्द है? नहीं, ऊपर है थोड़ा। ये वाला और ऊपर ये हल्का सा ये यहां दर्द है। इस तरफ ज्यादा है या इस तरफ? इधर ज्यादा है? दोनों तरफ ज्यादा है। धीरे छोड़ दीजिए, बिल्कुल। सांस लीजिए, छोड़िए, ठीक हो? हाँ। इधर भी ऊपर दर्द है। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, बस। ये वाला पैर छोटा है ना, इसमें दर्द भी ज्यादा है। ये शॉर्टन है, देखिए आपका, ठीक है। इसको अलाइन कर लेते हैं। ये देखिए यहां से रिलैक्स लेट जाइए, सांस लीजिए, धीरे छोड़िए, पैर बिल्कुल लूज। सांस लीजिए, छोड़िए, बराबर हो गए। अभी देखिए, बिल्कुल ढीला छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, ओके। इसी पैर में दर्द आ रहा है ना? बस। इस घुटने में दिक्कत आ रही है, ढीला छोड़िए बिल्कुल इसको। सांस लीजिए, छोड़िए, बस रिलैक्स। सांस लीजिए, छोड़िए, बस। सांस लीजिए, छोड़िए, गर्दन के पीछे हाथ लाइए, बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए ढीला, बस। ढीला छोड़िए यहां से। सांस लीजिए, छोड़िए, ट्रस्ट। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, गर्दन के पीछे हाथ लाइए, बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए, कौनी नीचे,
सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए, छोड़िए छोड़िए, सांस लीजिए, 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 छोड़िए, एक पैर सीधा, एक पैर मोड़, बस बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, गर्दन इस तरफ घुमानी, बस सांस लेना है, छोड़ना है, सांस लेना है, छोड़ना है, बस बिल्कुल ढीला छोड़ दो शरीर, बिल्कुल ढीला। गैस और सांस ये देखिए सब टाइट है यहाँ से, जब वो जर्क लगा ना उसकी वजह से ये सब जो अपनी रिब्स है वो सारी मांसपेशियां खिंच गई आपकी, दुखता है, पेट नहीं दुखेगा अभी। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, बस बैठिए उधर फेस करके आराम से, सांस लीजिए, छोड़, या ये वाला दीजिए हाथ, सांस लीजिए, छोड़िए, यस, हाथ ये वाला यहां रखिए, बस पीछे लाइए कोहनी, नहीं ये पीछे लाइए इसको, ये वाला, वेट, रुकिए रुकिए, पीछे लाइए कोहनी, ओके, दोनों पैर ऊपर लीजिए वहां पे, सांस लीजिए, छोड़िए, बस एक बार और छोड़िए, बस हाथ खोलिए, मेरे हाथ के ऊपर हाथ लाइए, कोहनी आगे चिपका लीजिए, ऊपर देखिए, नहीं ये लीजिए बस, हाँ कोहनी नीचे लाइए, कोहनी, सांस लीजिए, ये चाहिए था बस, थैंक यू। खड़े होकर चल के ओवरऑल अभी जब आए थे और अब में क्या कैसा लग रहा है? 80% है फायदा, 80% फायदा है।